एक बार की बात है, एक अमीर आदमी ने एक सुंदर चिड़िया पकड़ ली और उसे सोने के पिंजरे में बंद कर दिया। पिंजरा चमकदार था, खाना भी रोज बढ़िया मिलता था, लेकिन चिड़िया हमेशा उदास रहती थी। एक दिन उस आदमी ने पूछा, तुझे सब कुछ तो दिया है, फिर भी खुश क्यों नहीं है? चिड़िया ने धीरे से कहा, मालिक, सोना चमकता जरूर है, लेकिन आजादी से ज्यादा कीमती नहीं होता। यह सुनकर आदमी चौंक गया और उसने तुरंत पिंजरा खोल दिया। चिड़िया आसमान में उड़ गई, हवा में अपने पंख फैलाकर खुशी से मुस्कुराने लगी। लेकिन तभी वो अचानक फिर रोने लगी। आदमी ने हैरानी से पूछा, अब क्यों रो रही हो? चिड़िया बोली, क्योंकि इतनी प्यारी कहानी सुनने के बाद भी आपने अभी तक लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।